गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। आज हम रीडिंग करेंगे साउंड ऑफ ई की। तो आप रेडी हो मेरे साथ रीडिंग करने के लिए? तो करें शुरू हम रीडिंग। बी ई डी बेड, आर ई डी रेड, एच ई एन hen, टी ई एन ten, J E T jet, M E N men, E double G egg, N E T net, P E N pen, L E G leg। लास्ट पे क्या है? P E T pet। तो आप सभी स्टूडेंट्स ने साउंड ऑफ ई की रीडिंग करनी है। ओके बेटा, बाय।